अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद आसिफ़। आप देख रहे हैं आसिफ़ ब्यूटी टिप्स एंड मेडिसिन। तो दोस्तों आज एक प्रोडक्ट लेकर हाज़िर हुआ हूं जिसका नाम है कफ़कोल एलेक्सियर। कफ़कोल एलेक्सियर किस काम के लिए होता है और किस लिए इस्तेमाल किया जाता है, क्या ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मुफीद है या नहीं। कफ़कोल एलेक्सियर के बेनिफिट, साइड इफ़ेक्ट आगे चलकर मैं आपको बताऊंगा कि ये क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट है। और इसको कंपनी बना रही है एबेट, और इसकी प्राइस जो है वो है 99 रुपये 36 पैसे, यानी कि 89.36। ये वो सिरप है जो मार्केट में बआसानी मिलने वाला है। तो दोस्तों कोई भी प्रोडक्ट इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से लाजमी मशवरा करना है। और ये जो वीडियो बनाई जाती हैं कोई प्रोमोट के लिए नहीं बनाई जाती, बल्कि एक समझाने के लिए वीडियो बनाई जाती है ताकि घर बैठे भी आप इलाज कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ दिए गए बेल आइकॉन बटन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि आपके पास हर नई आने वाली वीडियो पहुंच सके। वीडियो को कंप्लीट देखा करें ताकि कोई बात रह ना जाए, और वीडियो को शेयर किया करें ताकि दूसरे दोस्तों का भी फ़ायदा हो सके। तो दोस्तों चलते हैं मेडिसन की तरफ कि कफ़कोल काम किस लिए आती है और क्या बच्चों और बड़ों में इस्तेमाल हो सकती है या नहीं, और इसके अंदर डला हुआ क्या है। इसके अंदर पहले नंबर पर है पैरासीटामोल, 325 mg होता है। पैसोफेड्रीन है इसके अंदर, HCl USP 30 mg। क्लोरोफिनार्मिन मिलेट USP 1 mg। डेक्स्ट्रोमीथोराफिन HBr USP है 10 mg। विटामिन सी इसके अंदर है 50 mg। तो दोस्तों ये काम इस जो काम करता है, ये काम करता है फ्लू में, खांसी में, नज़ले को कंट्रोल करता है और बुखार को दूर करता है। बुखार के लिए इसके अंदर पैरासीटामोल है। फ्लू, नज़ला और खांसी के लिए इसके अंदर बाकी साल्ट डले हुए हैं, यानी कि क्लोरोफिनार्मिन और पेस्टोफेरिन वगैरह, विटामिन सी। जो ये साल्ट हैं ये खांसी और नज़ले को कंट्रोल करते हैं। अगर छींकों का आना, नाक का बहना या बंद होना, गले की खराश, ये इसके फ़वाद में आते हैं जिनको ये फ़ायदा देता है। यानी कि छींकों का आना, नाक का बंद होना, नाक का बहना, गले की खराश, सर और बदन का दर्द, बेचैनी, बेआरामी, इनके लिए तो है बहुत मुफीद। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। इसको पिलाने का तरीका ये है कि 30 मिलीलीटर हर 4 घंटे या 6 घंटे के बाद, लेकिन 24 घंटों में 8 बड़े चम्मच से ज़्यादा इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करा सकते। और बच्चों यानी कि 6 से 12 साल की उम्र के लिए कितनी पिला सकते हैं आप? एक चाय का बड़ा चम्मच यानी कि 15 मिलीलीटर हर 4 से 6 घंटे बाद, लेकिन 24 घंटों में ये 4 बड़े चम्मच से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकते बच्चों में। ठीक हो गया। 2 से 3 साल की उम्र तक एक चाय का चम्मच हर 4 से 6 घंटे के बाद, लेकिन 24 घंटों में 4 चाय के चम्मच से ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करा सकते। ये जो सिरप है कफ़कोल,
ये ख़ास तौर बच्चों की नज़ला, ज़ुकाम, खांसी के लिए एक ही सिरप है। इसके अंदर तमाम बेनिफिट मिल जाएंगे आपको। तो ये थी आज की दोस्तों वीडियो। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफिज़।